अगर आपका बच्चा रात को मुंह खोल के सोता है, खर्राटे लेता है, उसको बार बार जुकाम होती है, उसकी नाक से पानी आता है, उसकी आंखों से पानी आता है, उसको बार बार कान में भारीपन या दर्द की शिकायत होती है, तो उस बच्चे को एडेनोइड की समस्या हो सकती है। यह बीमारी उन बच्चों में ज़्यादातर होती है जिनके माँ बाप की या किसी फैमिली मेंबर की फैमिली हिस्ट्री ऑफ एलर्जी रहती है। इन सिम्टम्स को नज़रअंदाज ना करें, बच्चे का एडेनोइड्स का एक्सरे कराएं, बच्चे का एलर्जी टेस्ट कराएं और इसका निजात जल्द से जल्द पाएं, नहीं तो बच्चे की चेहरे की शेप बदल सकती है, बच्चे के दबड़ा और दांत की शेप बाहर आ सकती है और उसको परमानेंट एलर्जी जैसी शिकायतें हो सकती है।